वैद्य जी करनाल द्वारा आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। आप सदा निरोगी रहें, सदा स्वस्थ रहें, यही हमारी व हमारी चैनल की कोशिश है। जो आज का सवाल है वो खांसी के बारे में है। अदरक का रस 30 ग्राम, शहद 30 ग्राम, हल्का गर्म करके, अदरक का रस हल्का गर्म करके शहद मिला के दिन में 3 बार 10 दिन लेने से दमा खांसी के लिए उपयोगी है। गला बैठ जाए, जुकाम हो जाए तो यह योग लाभदायक है। इसे परहेज रखना भी जरूरी है। खटाई, दही का प्रयोग ना करें। दमा में अदरक को घी में तलकर भी ले सकते हैं। 10-12 ग्राम अदरक के टुकड़े टुकड़े करके 1 पाव पानी, दूध, शक्कर मिलाकर चाय की तरह उबालकर पीने से खांसी, जुकाम ठीक हो जाता है। घी में गुड़ डालकर गर्म करें, दोनों मिलाकर एक होने पर 10-12 ग्राम पिसी हुई सौंठ डालें। यह एक खुराक है। प्रातः भूखे पेट नित्य सेवन से जुकाम, खांसी ठीक होती है। अदरक जो है वो कफ या बलगम को कम करती है। अगर आपको अदरक पच जाए तो बहुत अच्छी अमृत है, इसका प्रयोग कीजिए। व मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करते रहिए ताकि सबका फायदा हो सके, सबका भला हो सके। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।